السلام علیکم، مائی نیم جاوید اقبال ایوان. آج میں آپ لوگوں کو پہلے تو SQL سرور کی سیریز میں آپ لوگوں کو ویلکم کرتا ہوں. آج کے اس ٹریننگ کے ٹاپک میں آپ لوگوں کو ڈیٹا بیس ٹیبل ڈیزائن موڈ سے کریٹ کرنا سکھاؤں گا. اس کے علاوہ پرائمری کی بنانا، فورن کی بنانا، ریلیشن شپ بنانا، ون ٹو ون کا، ون ٹو مینی اور یونیک کی بنانا، یہ سب چیزیں میں آج آپ کو کراؤں گا. یہ سب چیزیں میں پہلے کرا چکا ہوں آپ کو ون آر کی ٹریننگ میں، جس میں ایک گھنٹے میں میں نے SQL سرور کی تمام کیوریز کرائی تھی، مین کیوریز کرائی تھی. تو وہ کیوریز کے ذریعے سے کیا تھا. آج کے اس کلاس میں ہم لوگ ڈیزائن موڈ سے یہ سب کام کریں گے جو ہم نے وہاں پہ کیوریز سے کیا تھا. تو اسٹارٹ کرتے ہیں. اگر ہم ڈیٹا بیس کریٹ کرنا چاہتے ہیں تو ڈیٹا بیس پہ آپ نے رائٹ کلک کرنا ہے. ڈیزائن موڈ سے اگر ڈیٹا بیس بنانا چاہتے ہیں تو رائٹ کلک کر کے آپ نے نیو ڈیٹا بیس کو کلک کرنا ہے. اب ہمارے پاس اس سامنے ایک ونڈو کھلے گی. یہاں پہ ہم سے وہ ڈیٹا بیس کا نام پوچھے گا. کوئی بھی نام رکھ سکتے ہیں جس نام سے پہلے ڈیٹا بیس بنا ہوا نہ ہو. فار ایگزامپل میں ڈی بی رف ڈیزائن کا نام دیتا ہوں اس کو. ٹھیک ہے جی. جب ہم ڈیٹا بیس کریٹ کرتے ہیں تو وہاں پہ جب ہم ڈیٹا بیس کریٹ کرنے کے بعد ہمارے پاس دو فائلیں بنتی ہیں. ایک ہوتی ہے ایم ڈی ایف فائل یعنی ماسٹر ڈیٹا بیس فائل، اور ایک ہوتی ہے ایل ڈی ایف فائل یعنی لاگ ڈیٹا بیس فائل. ان دونوں فائلوں کی لوکیشن ہم یہاں پہ سیٹ کر سکتے ہیں کہ کہاں پہ بنے. اب دیکھیں بائی ڈیفالٹ یہ جو بنتی ہے وہ سی کے اندر پروگرام فائلس کے اندر مائکرو SQL سرور میں، ایم ایس SQL میں، اور یہ ڈیٹا کا یہ فولڈر ہوتا ہے، یہ اس کی لوکیشن ہوتی ہے جہاں پہ یہ بائی ڈیفالٹ بنتی ہے. یہ ایم ڈی ایف فائل کی لوکیشن ہے اور یہ ایل ڈی ایف فائل کی لوکیشن ہے. پہلے ان فائلوں کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ ایم ڈی ایف فائل یعنی ماسٹر ڈیٹا بیس فائل، جس میں آپ کے ٹیبلس، اسٹور پروسیجر، ویوز، جو کچھ بھی آپ کا ڈیٹا ہے وہ سارا ایم ڈی ایف فائل میں ہوتا ہے، یعنی ماسٹر ڈیٹا بیس فائل میں ہوتا ہے. ایل ڈی ایف فائل یعنی لاگ ڈیٹا بیس فائل، وہ آپ کی اس ڈیٹا بیس کی لوکیشن کو اسٹور کر کے رکھتی ہے. اب جہاں پر بھی آپ ڈیٹا موو کرتے ہیں تو دو طریقے ہوتے ہیں، یا تو ہم اسکرپٹ بنا کے لے کے جاتے ہیں، دوسرا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ ہم ایم ڈی ایف ایل ڈی ایف فائل دونوں کو ساتھ لے کے جاتے ہیں، اور جس سسٹم میں ہمیں اٹیچ کرنی ہوتی ہے تو ایم ڈی ایف کا بھی ہونا اور ایل ڈی ایف دونوں فائل کا ہونا ضروری ہے. اگر کسی وجہ سے آپ کی ایل ڈی ایف فائل ریموو ہو گئی تو ایم ڈی ایف فائل آپ کی اٹیچ نہیں ہوگی، نمبر ایک بات. اور اگر ایم ڈی ایف فائل آپ کی ریموو ہو گئی تو سب مطلب تو ڈیٹا ہی سارا چلا گیا، تو پھر آپ کو اس کو ریکور کرنا پڑتا ہے. ریکور کا بھی ایک پروسیس ہے، اگر آپ لوگوں کی ریکویسٹ آئے تو میں ریکور کرنا بھی آپ لوگوں کو سکھاؤں گا. تو ہم جہاں پہ لوکیشن سیٹ کرتے ہیں کہ میں کہاں پہ اس کو کریٹ کرنا چاہتا ہوں نا، تو اگر میں چاہتا ہوں میں اپنی مرضی کے مطابق کسی بھی ڈرائیو میں سے وہ سیو کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ نے یہ ایم ڈی ایف فائل یعنی ماسٹر ڈیٹا بیس فائل کے لیے یہ لوکیشن ہے، آپ نے اس کو کلک کرنا ہے اس بٹن کو، اور جہاں پہ آپ چاہتے ہو یہ فائل آپ کی سیو ہو جائے وہ آپ اس کو اس کی لوکیشن اسٹور کر دو گے. اب جیسے میں چاہتا ہوں یہ جو میری فائل ہے وہ ڈی ڈرائیو میں بن جائے، تو میں صرف ڈی سلیکٹ کروں گا. اگر کوئی فولڈر بنا کے اس میں کرنا ہے، کسی اپلیکیشن میں کرنا ہے، تو ہم اس کی بات اس کی لوکیشن اس کو دے دیں گے، اس فولڈر کو سلیکٹ کر لیں گے. اس مطلب وہ فائل آپ کی ایم ڈی ایف فائل اس کے ایم میں بنے گی. اگر میں ڈائریکٹلی اوپن چاہتا ہوں تو ڈی ڈرائیو میں نے سلیکٹ کر لیا اور اوکے کر دیا. اب دیکھیے آپ کی ایم ڈی ایف فائل جو ہے وہ ڈی ڈرائیو میں جائے گی. اسی طریقے سے ایل ڈی ایف فائل بھی آپ یہاں پہ سلیکٹ بٹن پریس کریں گے، اور وہ بھی میں نارملی ہم ایک ساتھ ہی رکھتے ہیں تاکہ ہمیں اس کو موو کرنے کہیں پہ لے جانے کے لیے آسانی ہو، تو ہم اس کو بھی میں ڈی ڈرائیو ہی دے دیتا ہوں. تو آپ کے ایم ڈی ایف ایل ڈی ایف دونوں فائل جو بنے گی وہ ڈی ڈرائیو میں بنے گی. ڈیٹا بیس کا جو آپ کا نام ہوگا وہ ہوگا ڈی بی رف ڈیزائن، یہی آپ کے ایم ڈی ایف فائل اور ایل ڈی ایف فائل کا نام بھی ہوگا. نام ہم نارملی دیں گے، یہاں پہ جو ہے وہ نام دیتا ہے کہ آپ کے پاس یہ لاگ فائل ہوگی یعنی ایل ڈی ایف فائل ہوگی، اور یہ آپ کے پاس جو ہے وہ ایم ڈی ایف فائل ہوگی یعنی پرائمری فائل ہوگی. ٹھیک ہے جی. آپ نے اوکے کے بٹن پریس کر دیا تو آپ کا ڈیٹا بیس جو ہے وہ اس لوکیشن پہ بن جائے گا. میں جا کے دکھاتا ہوں کہ آیا واقعی اس لوکیشن پہ بن گیا ہے. تو اگر میں ڈی ڈرائیو میں جا کے دیکھتے ہیں تو ہمارے پاس ڈی بی دیکھیں، میں نے دیکھوں تو ابھی ہمارے پاس ڈی بی رف ڈیزائن کے نام سے یہ ایم ڈی ایف فائل ہے، اور اسی حساب سے یہ ایل ڈی ایف فائل ہے یعنی ڈی بی رف ڈیزائن کے نام سے یہ ایل ڈی ایف فائل ہے. یہ دونوں فائلیں آپ کی ایک لوکیشن پہ کریٹ ہو گئی ہے. اب کہیں بھی مجھے لے جانا ہوگا تو ان دونوں فائلوں کو مجھے ساتھ لے کے جانا ہوگا. جب ہم ڈیٹا کو لے جانا چاہتے ہیں، کہیں سے موو کرنا چاہتے ہیں، تو وہ بھی آپ کو طریقہ بتا دوں کہ آپ دیکھیں یہاں پہ اب یہ ڈیٹا بیس آپ کے ساتھ اٹیچ ہے. اگر فار ایگزامپل اس کو میں یہاں سے کاپی کرتا ہوں اور کسی بھی لوکیشن میں پیسٹ کروں گا، نہیں ہوگا. اگر فار ایگزامپل دیکھیں میں آپ کے سامنے اس کو کاپی کرتا ہوں، اور کاپی کرنے کے بعد فار ایگزامپل میں جاتا ہوں ای ڈرائیو میں اس کو میں موو کرنا چاہتا ہوں، تو یہ نہیں ہوگا. پہلے تو پرمیشن مانگے گا، اگر میں پرمیشن دے بھی دوں گا تو یہ نہیں ہوگا. کیوں؟ اس کی ریزن یہ ہے کہ ہمارے پاس ڈیٹا اس وقت اٹیچ ہے. اب وہ کہتا ہے کہ آپ کے پاس ڈیٹا اس وقت اوپن ہے، حالانکہ یہاں پہ اوپن نہیں ہے.
लेकिन डेटा जो कि बन चुके हैं और डेटा इस पर अटैच है, तो ये आपको मूव नहीं करने देगा डेटा को। तो इसको भी अगर मैं चाहता हूँ, मैं मूव करना चाहता हूँ, तो फिर हमारे पास दो रास्ते होते हैं कि या तो हम इसको डिटैच कर दें। डिटैच करने के लिए आपने डेटाबेस पर राइट क्लिक करना होता है और टास्क पे जाके आप इसको डिटैच कर देते हैं। आप डिटैच कर दोगे तो इसका मतलब यहाँ से हट जाएगा और फिर आप इसको वहाँ से कॉपी करना चाहे कॉपी कर सकते हैं। फिर इसके बाद जब दोबारा मुझे इसको लगाना होगा तो फिर मुझे इसको अटैच करना पड़ेगा। अब मैं चाहता हूँ, मैं दोबारा अटैच नहीं करना चाहता, मैं इसको यहाँ से मूव करना चाहता हूँ, लेकिन डेटा मुझे यहाँ रखना है और मुझे अपने सिस्टम में काम भी करना है, तो फिर इसको हम वक्ती तौर पर इसको ऑफलाइन कर देते हैं। अब देखिए, मैं ऐसे इसको टेक ऑफलाइन कर दूंगा तो ये आपका ऑफलाइन हो जाएगा। अब जब ये ऑफलाइन हो चुका है, तो अब आप अगर इसको यहाँ से कॉपी करके आप इसको मूव करोगे तो ये आपका मूव हो जाएगा जहाँ ले जाना चाहोगे। मैं इसको यहाँ से कॉपी करके और अगर मैं ई ड्राइव में रखना चाहता हूँ तो यहाँ पर भी ये पेस्ट हो जाएगा। कंटिन्यू कर दिया, परमिशन मिल गई, तो ये आपके पास देखें MDF और LDF दोनों फाइलें यहाँ पर मूव हो गई है। फिर आपको काम करना है तो जहाँ पर आपने राइट क्लिक करना है और इसको दोबारा से आपने ऑनलाइन कर देना है। अब हम इस पर काम कर सकते हैं, ठीक है जी। और अगर मैं इसको डिटैच करता हूँ, फॉर एग्जाम्पल मैं इसको डिटैच करता हूँ, मैं इसको यहाँ से हटाना चाहता हूँ कि मैं मुझे यहाँ पे नहीं रखना और यहाँ से मैं डिलीट करना चाहता हूँ। डिलीट भी नहीं होता, जब तक अटैच होता है तो आपकी ये फाइल डिलीट भी नहीं होती है। तो फिर मैं इसको डिटैच करूँगा। डिटैच करने के लिए विंडो आ जाएगी, हमने ओके करते बटन प्रेस कर दिया तो ये आपका यहाँ से डिटैच हो जाएगा। ये ड्रॉप नहीं हुआ, डेटा आपकी लोकेशन में मौजूद है लेकिन SQL सर्वर से हट गया। SQL सर्वर से हट गया, अब आप इसको मूव करना चाहे कॉपी करना चाहे पेस्ट करना चाहे जहाँ चाहे ले जाना चाहे ले जा सकते हैं। और अगर मुझे दोबारा फॉर एग्जाम्पल इसी सिस्टम में इसको दोबारा अटैच करना है तो फिर आपने डेटाबेस पे जाना है, राइट क्लिक करना है और अटैच का बटन प्रेस करना है। और उसके बाद मैं इसको ऐड का बटन प्रेस करूँगा, जहाँ मैंने इसको रखा हुआ है उस लोकेशन पर जाऊँगा और यहाँ पर देखें MDF फाइल, सिर्फ MDF फाइल शो होगी, LDF फाइल यहाँ शो नहीं होगी, लेकिन उस लोकेशन पे LDF फाइल का होना ज़रूरी है। अगर LDF फाइल नहीं होगी तो ये MDF नज़र तो आएगी। और मैं ओके भी कर दूंगा और जैसे जैसे मैं यहाँ पे ओके के बटन प्रेस करूँगा तो ये आपको एरर दे देगा कि LDF फाइल आपके पास जो है वो मौजूद नहीं है, तो ये अटैच नहीं हो सकता। फिर हमें इसको रिकवर करना पड़ता है। नॉर्मली ज़्यादा वायरस आते हैं तो LDF फाइल को एड करते हैं, और LDF फाइल अगर रिमूव हो जाए तो फिर हमें इसको रिकवर करना पड़ता है। रिकवर करने का प्रोसेस है, इतना मुश्किल नहीं है लेकिन थोड़ा टिपिकल है। अगर आपकी रिक्वेस्ट आए तो मैं रिकवर करना में इंशाल्लाह आपको सिखा दूंगा। अब जैसे मैं ओके का बटन प्रेस करूंगा तो ये डेटा हमारे पास यहाँ पे अटैच हो जाएगा। ठीक है, डीबी रफ डिज़ाइन के नाम से डेटा हमारे पास अटैच हो चुका है। अब इसमें टेबल कोई नहीं बना हुआ, अभी हमने रिसेंटली डेटाबेस बनाया है, टेबल कोई भी नहीं बना हुआ। अगर हम टेबल को बनाना चाहते हैं, इसमें टेबल रखना चाहते हैं, तो आपने टेबल्स पर जाना है, राइट क्लिक करना है, न्यू टेबल करना है। अब हमारे पास विंडो आ जाएगी, बोलेगा टेबल जो रखना चाहते हैं यहाँ कॉलम का नाम दे। कॉलम के नाम देने के लिए हमें मालूम है कि जो वेरिएबल्स की शर्तें हैं वो सब कॉलम के लिए शर्तें हैं, हम स्पेस नहीं दे सकते, कोई स्पेशल कैरेक्टर नहीं दे सकते, और जो वेरिएबल्स की शर्तें तमाम की तमाम शर्तें इस पर इम्प्लीमेंट होती है, कोई कीवर्ड वगैरह नहीं दे सकते हैं। अब जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं स्कूल के लिए बना रहा हूँ, मैंने आर नंबर के नाम से कॉलम का नाम दे दिया ना। हम इसकी टाइप का देना चाहते हैं कि इसके अंदर कौन सी वैल्यू आए। अगर मैं चाहता हूँ इसके अंदर न्यूमेरिक वैल्यू आए, इंटीजर आए, तो फिर राउंड फिगर नुमेरिक आया तो हमने इसकी टाइप इंटीजर रख दी। क्या इसको नल अलाउ करना चाहते हैं या नहीं, अगर मैं चाहता हूँ इसको नल अलाउ नहीं करना, या मैं इसको प्राइमरी की बना देता हूँ तो प्राइमरी की भी नल अलाउ नहीं होता। तो आप इसको प्राइमरी की बनाएंगे, जैसे ही मैं यहाँ पे इसको प्राइमरी की असाइन करूँगा, सेट प्राइमरी की करेंगे, तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ से चेक हट जाएगा, इसका मतलब नल अलाउ नहीं होगा। दूसरी बात, अगर मैं चाहता हूँ कि ये नंबर है ये मैं ना लिखूँ बल्कि वो खुद लिख दे, यानी ऑटो इंक्रीमेंट करना चाहते हैं, तो फिर आपने इसको सिलेक्ट करके इसकी प्रॉपर्टीज़ पे आना है और यहाँ पे आके आपने आइडेंटिफाई स्पेसिफिकेशन पे आना है और इस आइडेंटिफाई को आपने यहाँ से यस कर देना है। जब आप इसको यस कर देंगे तो यहाँ नीचे दो ऑप्शन आएंगे, एक आएगा इंक्रीमेंट का, एक आएगा सीट का। सीट का मतलब है आपने कहाँ से इसको स्टार्ट करना है। अब जैसे हम किसी क्लाइंट के लिए एप्लीकेशन बना रहे हैं, वो कह रहे हैं ऑलरेडी मेरे पास जो है वो 50 रिकॉर्ड मौजूद है, 50 बच्चों का एडमिशन हो चुका है, 51 से स्टार्ट करना है, तो फिर आप यहाँ पे 51 करेंगे जहाँ से आपको स्टार्ट करना है। और ये इंक्रीमेंट है, एक एक का इंक्रीमेंट करना है, दो दो करना है, जो भी करना है हम यहाँ पे इसको इंक्रीमेंट करेंगे। अच्छा, इंक्रीमेंट में भी अगर बात क्लाइंट कहते हैं कि भैया अब 5-5 का इंक्रीमेंट कर दो, 10-10 का इंक्रीमेंट कर दो, तो फिर आप यहाँ पर जो है वो फिगर डाल दोगे, 10 का करना है तो यहाँ 10 लिख दोगे, 5 करना होगा तो आप यहाँ पर 5 लिख देंगे, और अगर एक एक का इंक्रीमेंट करना है तो आपने यहाँ पर 1 पास कर दिया। ठीक है जी, अब जैसे मैं दूसरा कॉलम देना चाहता हूँ, फॉर एग्जाम्पल मैं स्टूडेंट नेम के लिए रखना चाहता हूँ, तो मैंने एस नेम दे दिया। अब मैं चाहता हूँ इसके अंदर डेटा कैसे आएगा। अब देखिए, यहाँ पे हम स्ट्रिंग डेटा पास करना चाहते हैं तो हमारे बहुत सारी जो है इसकी टाइप्स है, एन चार भी रख सकते हो।
अच्छा वर्चर भी हम यहाँ पे रख सकते हैं, टेक्स्ट भी रख सकते हैं और एन वर्चर भी रख सकते हैं। अच्छा अब डिपेंड करता है हमारी एप्लीकेशन के हमारे पर डेटा इसमें क्या आएगा। अगर मैं इसको पूरा कीबोर्ड अलाउ करना चाहता हूँ, अगर हम चाहते हैं कि पूरा कीबोर्ड अलाउ करना चाहते हैं कि यूज़र चाहे वो स्पेशल करेक्टर लगाए, चाहे डॉट लगाए, चाहे डैश लगाए, पूरे कीबोर्ड में से कोई भी अगर की देना चाहता है और उसको मैं अलाउ करना चाहता हूँ, तो फिर आप यहाँ पे उसकी टाइप एन वर्चा रख देंगे। एन वर्चा रख देंगे इससे मतलब हम पूरा कीबोर्ड अलाउ कर रहे हैं। अगर मैं किसी और लैंग्वेज में एप्लीकेशन बनाने के लिए डेटाबेस हम अगर हम क्रिएट कर रहे हैं और मेरा फॉर एग्जाम्पल मैं उर्दू में बनाना चाहता हूँ, तो उर्दू में जैसे जेर, ज़बर, पेश, नुक्ते वगैरह आते हैं, तो फिर आपको लाजमी उसको एनवरचार ही रखना है। अगर आप उसको वहाँ पे उसको एनवरचार नहीं रखेंगे तो देन उसका क्या होगा कि आपके पास जो नुक्ते या जेर ज़बर पेश आएगा वो उसको अलाउ नहीं करेगा। लेकिन अगर आपने एनवरचार रखा तो इससे मतलब पूरा कैरेक्टर कीबोर्ड आपको अलाउ करेगा। फिर यहाँ पे हम इसको लेंथ दे सकते हैं। अब जैसे मैं चाहता हूँ स्टूडेंट का नाम मैक्सिमम कितने करेक्टर में होगा, ज़्यादा 30 या 30 या 40 करेक्टर्स में होगा या 50 करेक्टर्स में होगा, तो हम उतनी इसकी लेंथ रखते हैं। अगर मैं चाहता हूँ 40 करेक्टर में होगा तो हम इसको 40 कर देते हैं, यानी 40 मैक्सिमम इसको लेंथ दे देते हैं, यानी 40 तक ये अपनी कैपेसिटी रखेगा स्टूडेंट के नाम के लिए, लेकिन इससे ज़्यादा वो अलाउ नहीं करेगा। ठीक है जी, हम लेंथ यहाँ भी दे सकते हैं और चाहे तो आप एनवर्चा देने के बाद लेंथ यहाँ भी दे सकते हैं, इधर भी लेंथ दे सकते हैं। बात देखिए क्या इसको नल छोड़ सके, नहीं छोड़े ना चाहे, हम चाहते नहीं इसको लिखना ज़रूरी है। अगर इसको नहीं लिखेगा तो इसका मतलब है ये रो आपकी सेव ना हो, तो फिर आप इसको अनचेक कर दोगे। फिर आपको प्रोग्रामिंग में कोड से भी वहाँ पर भी इसको वैलिडेशन लगानी पड़ेगी ताकि यूज़र कोई इसको खाली ना छोड़े, स्टूडेंट का नाम लिखना ज़रूरी होगा। इसी तरीके से मैं एफ नेम देना चाहता हूँ, मैंने कहा एफ नेम भी हमने इनवर्चर दे दिया और मैंने करेक्टर भी इसके अंदर जो है वो फॉर एग्जाम्पल हमने 40 करेक्टर कर दिए, और इसको मैंने चाहा अगर नल अलाउ करना है तो रखेंगे, नहीं रखना है तो इसको हम अनचेक कर देंगे। मैं कहा नहीं, इसमें भी फादर नेम भी देना ज़रूरी है। फिर एड्रेस देना चाहता हूँ, मैंने कहा एस एड्रेस के नाम से मैं कॉलम देना चाहता हूँ, और इसमें भी मैंने एनवर्चार दे दिया। तो अब चूँकि एड्रेस में तो करेक्टर ज़्यादा आएंगे, तो फिर हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम इसको जो है फॉर एग्जांपल हमने 150 करेक्टर कर दिया या 250 कर दिया, डिपेंड करता है कितने बड़ी साइज हम एड्रेस के लिए रखना चाहते हैं तो वो रखेंगे। और अगर मैं चाहता हूँ किसी के एडमिशन के टाइम पे एड्रेस पूरा याद नहीं है और उसको नल भी छोड़ दे और डेटा हमारा सेव हो जाए, तो फिर उसको हम चेक लगा रहने देंगे अलाउ नल का कि भाई इसमें नल अलाउ है। इसी तरीके से अगर मैं डेट ऑफ एडमिशन के लिए कॉलम रखना चाहता हूँ, तो फिर हम उसके लिए हम डेट रखते हैं, डेट भी रख सकते हैं और डेट टाइम भी रख सकते हैं। अच्छा अगर यहाँ पे भी दो बात है, अगर मैं चाहता हूँ कि चूँकि डेट ऑफ एडमिशन है, जिस दिन एप्लीकेशन बनती है उसी दिन की जो है डेट, जिस दिन जब एडमिशन होता है स्टूडेंट का, तो सिस्टम से मैं चाहता हूँ डेट उठा ले, और हमें अगर डेट हम देना चाहे दे दें, और अगर हम नहीं देते और हम इसको खाली छोड़ देते हैं, तो फिर देन वो सिस्टम से डेट उठा ले, तो फिर आप क्या करोगे, इसके अंदर आके डिफ़ॉल्ट वैल्यू पे आओगे, और डिफ़ॉल्ट वैल्यू पे हमारे पास एक फंक्शन होता है गेट डेट का, यानी GET गेट स्मॉल लेटर में होगा और फिर डेट का डी कैपिटल होगा, और इसके बाद आपने पैरेंथेसिस लगा देना, यानी गेट डेट का फंक्शन आप लगाओगे और इसके बाद आपने यहाँ पे पैरेंथेसिस लगा देंगे। तो इसका मतलब है आप गेट डेट का फंक्शन इसके अंदर पास करना चाहते हैं। अब क्या होगा कि अगर मैं इसको नल छोड़ दूंगा तो वो डेट खुद ही उठा लेगा, सिस्टम से डेट उठा लेगा, और अगर मैं इसको डेट देना चाहूँ तो डेट हम इसको दे भी सकते हैं। ठीक है जी, इसी तरह का अगर एड्रेस के अंदर भी अगर मैं चाहता हूँ कि डिफ़ॉल्ट वैल्यू आ जाएगा, अगर उसको नल छोड़ दे, तो अगर मैं कुछ मैसेज देना चाहता हूँ, डिफ़ॉल्ट वैल्यू देना चाहता हूँ, तो वो भी हम दे सकते हैं। हमने क्या एक मिसाल है लिख दिया एड्रेस नॉट अवेलेबल, इसका मतलब है कि जब वो उसको नल छोड़ देगा तो उसकी जगह ये लिखा हुआ आ जाएगा। ठीक है जी, और भी कॉलम बनाना चाहे बना सकते हैं रिक्वायरमेंट के मुताबिक। अब अगर मैं इसको सेव करना चाहता हूँ तो हमने यहाँ पे सिंपल इसको सेव का बटन प्रेस कर देना है, कोई भी इसको नाम दे दिया, जैसे मैंने इसको नाम दे दिया TVL स्टूडेंट, उसका मतलब स्टूडेंट का टेबल बन रहा है, और ओके का बटन प्रेस कर दिया। ठीक है जी, अच्छा अब मैं चाहता हूँ स्टूडेंट की फ़ीस देना चाहता हूँ। अब देखिए यहाँ पे हमारे दो तीन रास्ते हैं, आप चाहो तो फ़ीस के कॉलम यहाँ भी बना सकते हो, आप इसके अंदर फ़ीस ID, फ़ीस अमाउंट, फ़ीस मंथ, फ़ीस टाइप, जो नॉर्मली एक फ़ीस के लिए होता है, हम यहाँ भी बना सकते हैं। लेकिन नुकसान ये होगा कि जब वो फीस देने आएगा तो ये जितने भी कॉलम्स होंगे वो सारे रिपीट होंगे। अब अगर मिसाल मंथ में वो दो दफ़ा फीस देने आता है, या एक मिसाल एनुअल फ़ीस भी देनी है, एडमिशन फ़ीस भी देनी है, ट्यूशन फ़ीस भी देनी है, इसके अलावा कोर्स की फ़ीस भी देनी है, कोई फंक्शन हो रहा है उसकी फ़ीस भी देनी है, तो जितनी दफ़ा भी फ़ीस देने आएगा
मंथली फीस तो हर महीने ही आएगा, इसके अलावा जितनी दफ़ा भी फीस देने आएगा तो हर दफ़ा में उसके तमाम कॉलम्स रिपीट होंगे। मैंने तो यहाँ पे गिनती के 5 कॉलम लिखे जो खास खास कॉलम है, लेकिन जब स्टूडेंट की एडमिशन होता है तो कम से कम भी जो है वो 20+ कॉलम होते हैं, क्योंकि गार्जियन नेम, गार्जियन फ़ोन नंबर, एड्रेस, अच्छा लास्ट स्कूल अटेंडेंस, लास्ट क्लास वगैरह वगैरह, इस तरह के टोटल तकरीबन 20+ कॉलम होते हैं। अगर मैं इसके अंदर फीस अमाउंट और फीस मंथ और फीस टाइप के लिए जो है कॉलम डाल देता हूँ तो डालने को तो डाल देंगे, मसला कोई नहीं, एप्लीकेशन तो बन जाएगी, लेकिन एप्लीकेशन कैसे बनेगी, हैवी हो जाएगी। उसमें यह होगा कि हमारे पास जब जब वो फीस देगा तो तमाम कॉलम रिपीट होंगे, तो हमारा डेटा हैवी हो जाएगा, हमारी एप्लीकेशन स्लो हो जाएगी, हमारी परफॉर्मेंस स्लो हो जाएगी एप्लीकेशन की। तो ये बेहतर अच्छी प्रैक्टिस नहीं है, इसलिए बेहतर ये है कि आप क्या करो कि एक कॉलम फीस के लिए अलग से बना लो टेबल, फिर इसी तरीके से एग्ज़ाम मार्क्स देने आते हैं तो मार्क्स के लिए भी अलग टेबल बनेगा, और इसी तरीके से अगर उसको जो है वो कोर्स असाइन हो रहा है तो कोर्स के लिए भी अलग टेबल बन जाएगा, टीचर असाइन हो रहा है तो टीचर के लिए अलग टेबल बन जाएगा। और उसमें अब एक कॉलम जो यहाँ पे यूनिक है, आर नंबर, क्योंकि प्राइमरी की है और यूनिक है, इसको हम बाकी तमाम टेबलों के अंदर पास कर देंगे, ताकि अगर यहाँ पे रोल नंबर 1 असाइन होता है तो इसका मतलब है रोल नंबर 1 मल्ले की फीस आ रही है, रोल नंबर 1 को कोर्स असाइन हो रहा है, रोल नंबर 1 की ट्रांसपोर्ट असाइन हो रही है, रोल नंबर 1 के एग्जाम के मार्क्स लग रहे हैं, तो वो नंबर रिपीट होता जाएगा। फिर हमें ज्वाइनिंग की क्यूरीज होती है हमारे पास, हम ज्वाइनिंग की क्यूरीज के जरिए से इस टेबल से, फीस वाले टेबल से और इसके अलावा कोर्स के टेबल से, जिस टेबल से चाहे, उन सब से डेटा कलेक्ट करके समरी बना लेते हैं। तो जब हम समरी बनाते हैं, रिपोर्ट बनाते हैं, तो वहाँ पे जो है स्टूडेंट का नाम भी आ रहा होता है इस टेबल से, फीस का रिकॉर्ड आ रहा होता है फीस के टेबल से, इस तरह से किसी और टेबल से अगर कुछ चाहिए तो वो भी हम उठा लेते हैं। तो वो मैं लास्ट ट्रेनिंग में करा चुका हूँ, जिसमें मैंने 1 आवर के अंदर एसक्यूएल सर्वर कम्प्लीट कराया था, वहाँ मैंने इसको कराया था आपको, उसमें आप देख लीजिएगा मैंने इनर ज्वाइन, लेफ्ट आउटर, राइट आउटर, इक्वी ज्वाइन, फुल आउटर, ये सारी ज्वाइनिंग की क्यूरीज में उसमें करा चुका हूँ। तो आप वो देखिएगा, बाकी ज्वाइनिंग करेंगे, लेकिन इसमें मैं डिज़ाइन मोड से भी आपको इनर ज्वाइन की क्यूरी बनाना सिखाऊंगा। ठीक है जी, अब ये टेबल बन गया, मैं एक टेबल और बनाना चाहता हूँ। फॉर एग्जांपल फीस के टेबल बनाना चाहते हैं तो अपने टेबल्स पे आना है, राइट क्लिक करना है और एक न्यू टेबल के, पहले तो मैं इसको सेव कर लेता हूँ, फिर इसके बाद अपने यहाँ पे राइट क्लिक किया, न्यू टेबल बनाया। अब मैं फीस के लिए टेबल बनाना चाहता हूँ, तो उसके लिए भी मैंने फीस आईडी रख ली, इसको भी मैं ऑटो इंक्रीमेंट करूँगा, और इसको भी जो हम प्राइमरी की भी कर देंगे। यहाँ पर जो फीस आईडी होगी इसका कोई और इस्तेमाल नहीं है, मुझे कोई रिलेशनशिप नहीं बनाना है इससे। बेसिकली मैं क्या करूँगा, फॉर एग्जाम्पल एक फीस पे हो गई, या फीस बाय मिस्टेक, कोई मिस्टेक गलत फीस पे हो गई, अब मुझे उसको चेंज करना है, अपडेट करना है, तो मुझे कोई एक यूनिक की तो चाहिए ना। अब बच्चे ने अगर पिछले 6 महीने से फीस दे रहा है, तो मैं अगर उसको जो है बगैर किसी यूनिक की के अगर मैं उसको अपडेट करता हूँ तो समझ लो 6 के 6 मंथ की जितनी भी इसे फीसें दी है सारी के सारी अपडेट हो जाएंगे। तो अगर मैं उसको यूनिक आईडी, क्योंकि हर जब भी फीस पे करेगा हर दफ़ा उसको एक नई आईडी मिलेगी, तो वो उस आईडी को अगर इसके ज़रिए से अगर मैं अपडेट करूँगा, अपडेट क्यूरी लगाऊंगा, तो इसका मतलब है पर्टिकुलर वही रिकॉर्ड अपडेट होगा जो मैं अपडेट करना चाहता हूँ। तो इसलिए यहाँ पे हम इसको ऑटो इंक्रीमेंट रखते हैं, इसका बाकी कोई इस्तेमाल नहीं, रिलेशनशिप मुझे कोई नहीं बनानी, लेकिन यहाँ पे ऑटो इंक्रीमेंट और प्राइमरी के रखने से हमें ये फ़ायदा होगा कि आपके पास जो है वो जो टेबल है जब हम अपडेट करेंगे तो वहाँ पे हमें एक यूनिक की मिल जाएगी। नॉर्मली फीस के लिए जो इसके अलावा जो कमांड होती है, जो कॉलम होते हैं, एक होता है फीस मंथ, वो हमने रख दिया, जैसे N4 रख दिया, या हम N4 रख के 10 भी कर सकते हैं, हमने कहा चलो N4 रख लेते हैं, ठीक है जी। और फिर इसी तरीके से मैंने इसको नल अलाउ नहीं किया, मैंने कहा नहीं नल अलाउ नहीं करना। फीस अमाउंट हमने रख दी, अमाउंट के अंदर मैंने यहाँ पे राउंड फिगर में फीस चाहिए तो इंटीजर रख लेंगे, अगर मैं डेसिमल फिगर देना चाहता हूँ तो फिर हमारे पास डेसिमल भी होता है, डेसिमल भी दे सकते हैं, तो अगर मैं राउंड फिगर देना चाहता हूँ तो हम यहाँ पे इसको इंटीजर रख लेते हैं। नल अलाउ नहीं करना, मैंने कहा नहीं करना, ठीक है जी। फिर इसी तरीके से मैं फीस डेट देता हूँ, हमने फीस डेट पास कर दी, या मैंने डेट की कमांड दे दी, और ये भी मैं चाहता हूँ कि सिस्टम से ही उठा ले, तो फिर हम यहाँ पे आके जो है वही डिफ़ॉल्ट में आके, डिफ़ॉल्ट वैल्यू में आके गेट डेट का फंक्शन दे देंगे, हमने कहा गेट डेट, जब मतलब डिफ़ॉल्ट बाय डिफ़ॉल्ट जब हम इसको फीस नहीं देंगे तो वो सिस्टम से फीस उठा लेगा, ठीक है जी। अच्छा फिर इसके बाद आ जाते हैं हमारे पास, अब मैं किस बच्चे की फ़ीस है, डिपेंड तो ये करता है ना किस बच्चे ने फीस दी है। तो यहाँ पे स्टूडेंट के टेबल में आर नंबर मेरे पास यूनिक था, वो मैं यहाँ पे एज ए फॉरन की असाइन देता, तो पहले मैं आर नंबर लिखूँगा। अच्छा कॉलम का नाम सेम होना ज़रूरी नहीं है, प्राइमरी की फॉरन की के रिलेशनशिप के लिए कॉलम का नाम सेम होना ज़रूरी नहीं, लेकिन उनकी डेटा टाइप का सेम होना बहुत ज़रूरी है।
अगर मैंने वहाँ पे इंटीजर रखा है तो यहाँ मैं इंटीजर ही रखूँगा, अगर मैं यहाँ पे डेसिमल रख लेता हूँ या अनबचा रख लेता हूँ तो फिर वो रिलेशनशिप नहीं बनेगी। कॉलम का नाम सेम नहीं है, भले कॉलम का नाम किसी और नाम से रख लो, आप एफ के आर नंबर रख लो, क्योंकि पता चल जाएगा ये फॉरन की के लिए बना रहा हूँ, या आर नंबर ही रख लिया उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो अगर मैं इसकी टाइप, मतलब इसकी टाइप जो कंपलसरी है वो है इन टाइप, क्योंकि हमें देना ज़रूरी है। मैंने कहा नल भी अलाउड नहीं करना ताकि पता चले कि किस बच्चे की फ़ीस आ रही है। फिर आप इसको पहले तो इसको सेव करोगे, मैंने इसको सेव कर दिया, मैंने नाम दे दिया TBL फीस का। और सेव करने के बाद अब मैं इसको रिलेशनशिप बनाना चाहता हूँ दोनों टेबलों में वन टू मैनी की। वन टू मैनी की रिलेशनशिप ये होती है कि एक टेबल में प्राइमरी की होती है और दूसरे टेबल में फॉरन की होती है। और वन टू मैनी की रिलेशनशिप का फ़ायदा ये होता है कि एक बच्चा यानी दोनों एक टेबल के अंदर प्राइमरी की है तो दूसरे टेबल में बहुत सारी फ़ॉरन की बन सकती है। यानी एक बच्चा अगर बहुत दफ़ा फीस देना चाहता दे हम लेना चाहते हैं कि वो बार बार तो फीस देगा, सिंपल सी बात है, महीने में कई दफ़ा देगा या एक मिसाल है हर महीने फीस देगा, तो फिर हम यहाँ पे वन टू मैनी की रिलेशनशिप करेंगे। अगर आपने यहाँ पे वन टू वन कर दिया तो इसका मतलब है वन टाइम ही फीस देगा, इसके बाद दोबारा फीस उससे नहीं ले सकते। आप लेना चाहो तो भी आपकी एप्लीकेशन आपका डेटाबेस उस फीस को एक्सेप्ट नहीं करेगा। तो वो नॉर्मली हम इनरोलमेंट नंबर वगैरह के करते हैं, जिसको मैं आपको बाद में बताऊंगा इनरोलमेंट नंबर कैसे बनता है, कैसे उसका वन टू वन करते हैं। तो फिलहाल मैं वन टू मैनी की रिलेशनशिप बनाना चाहता हूँ, तो जिसको मैं फ़ॉरन की बनाना चाहता हूँ उसको आप सेलेक्ट करेंगे उस रो को, और उसके बाद आपने यहाँ पर राइट क्लिक करना है और रिलेशनशिप का बटन प्रेस करना है। आपने उस रो को सिलेक्ट करना है जिसको फ़ॉरन की बनाना है, आपने राइट क्लिक करना है और रिलेशनशिप का बटन प्रेस करना है। अब रिलेशनशिप का बटन जैसे हम प्रेस करेंगे तो ये हमारे पास एक विंडो आ जाएगी, यहाँ पे फ़ॉरन की रिलेशनशिप उसके ऊपर टाइटल में लिखा हुआ है, आपने यहाँ पे ऐड का बटन प्रेस करना है। फिर आप जाएंगे टेबल एंड कॉलम स्पेसिफिकेशन पे और ये वाला बटन प्रेस करेंगे। यहाँ से देखिए ऊपर लिखा हुआ है प्राइमरी की क्या टेबल आपसे पूछ रहा है, तो आपने स्टूडेंट के टेबल में प्राइमरी की लगाई हुई है सिलेक्ट किया, और फिर यहाँ पे जाके आपने आर नंबर देना है जो कि आपकी प्राइमरी की है। स्टूडेंट के टेबल के अंदर आर नंबर प्राइमरी की है। फिर फॉरेन की टेबल ऑटोमेटिक से उठा लिया क्योंकि मैंने यहीं से रिलेशनशिप के लिए राइट क्लिक किया था, और यहाँ पे आके आपने वही आर नंबर वाला कॉलम जिसको आप फॉरेन की बनाना चाहते हैं वो आपने सिलेक्ट कर दिया। फिर इसके बाद आपने ओके का बटन प्रेस कर देना है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ आ गया कि प्राइमरी की और फॉरेन की रिलेशनशिप बन चुका है। फिर आपने इसको क्लोज कर देना है, और जैसे आप इसको सेव करेंगे तो एक विंडो खुलेगी और आपको ये कह रहा है कि दोनों टेबलों में रिलेशनशिप हो रही है प्राइमरी की फ़ॉरन की यह करनी है, यस आपने यस कर दिया तो ये रिलेशनशिप बन चुकी है। सब मतलब प्राइमरी की और फ़ॉरन की दोनों में टेबलों में रिलेशनशिप बन चुकी है। अगर मैं इसको देखना चाहता हूँ तो आप ये भी कर सकते हैं, न्यू क्यूरी पे जाएं और डेटाबेस आपने सेलेक्ट किया हुआ है राइट क्लिक करें और यहाँ पर डिज़ाइन क्यूरी इन एडिटर पर आ जाएँ, और आपने दोनों टेबलों को सिलेक्ट करके ऐड कर दिया। अब देखें यहाँ बता रहा है कि ये प्राइमरी की वाला टेबल है, आर नंबर प्राइमरी की है, और इस टेबल में आर नंबर आपकी फ़ॉरन की है। ये वन टू मैनी का निशान है, ये निशान मैनी का निशान होता है, ये शो कर रहा है कि ये मैनी का निशान है और ये प्राइमरी की का निशान होता है, येलो कलर की साइन आ रहा है कि बता रहा है कि आपकी वन टू मैनी की रिलेशनशिप बनी हुई है। ठीक है जी, अच्छा ये तो हमारे पास हो गया चेक करने के लिए। अब मकसद फ़ायदा क्या होगा वन टू मैनी की रिलेशनशिप और प्राइमरी की और फ़ॉरन की, स्पेशली प्राइमरी की और फ़ॉरन की रिलेशनशिप बनाने से क्या फ़ायदा, क्या एडवांटेज हमें मिलेगा? ठीक है जी, अब देखें मैं यहाँ पर आता हूँ स्टूडेंट के, पहले तो हम प्राइमरी की बनाएंगे। अच्छा मैं पूरे वर्बली आपको बता दूँ कि जब हम प्राइमरी की बनाते हैं और दूसरे टेबल में फ़ॉरन की बनाते हैं तो फिर हमारे पास ये होता है कि पहले हमें प्राइमरी की बनानी पड़ती है और जिसकी प्राइमरी की होती है उसी की फ़ॉरन की बन सकती है। यानी अब प्राइमरी की आपके स्टूडेंट के टेबल में, तो आप स्टूडेंट में किसी बच्चे का एडमिशन करेंगे तो फिर उस बच्चे की फ़ीस फीस के टेबल में दे सकते हैं। अगर बच्चे का एडमिशन नहीं हुआ तो वो फीस नहीं लेने देगा, क्यों? क्योंकि प्राइमरी की या फ़ॉरन की का रिलेशनशिप बना है, अगर प्राइमरी की होगी तो उसकी फ़ॉरन की बनेगी। तो मैं अब जैसे इसमें रिकॉर्ड डालना चाहता हूँ डिज़ाइन मोड से, कोई इंसर्ट की क्यूरी से नहीं, तो आप जहाँ पर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पर आएंगे एडिट टॉप 200 रोज को। ठीक है जी, तो आपके पास यहाँ पे ऑप्शन आ गया, आप यहाँ पे डायरेक्टली रिकॉर्ड पास करेंगे। जैसे मैंने कह दिया ओवेस और मैंने फादर नेम दे दिया। अब जैसे मैंने यहाँ पे एड्रेस दे दिया, एड्रेस मैंने नल अलाउ किया हुआ है लेकिन अगर मैं देना चाहता हूँ, मैंने एड्रेस पास किया। अब डेट ऑफ एडमिशन में नल अलाउ खाली छोड़ देता हूँ, तो इसको जैसे मैं यहाँ से क्रॉस करूँगा और इसको एग्जीक्यूट करेंगे तो ये यहाँ पे देखिए 51 से मैंने कहा स्टार्ट करना, तो 51 से स्टार्ट भी किया और यहाँ पर सिस्टम से डेट लेकर आ गया, क्योंकि हमने वहाँ पे गेट डेट का मेथड रखा हुआ है। इसी तरीके से एक रिकॉर्ड और डाल दिया, मैंने कहा असद का रिकॉर्ड डाल दिया, यहाँ मैंने कहा जावेद,
और इसको मैंने नल अलाउ किया हुआ है, नल छोड़ दिया। जैसे मैं यहाँ पे आता हूँ, अब देखिए यहाँ नल अलाउ करके मैंने एक मैसेज पास किया था, वो मैसेज आ जाएगा, और यहाँ पे नल अलाउ करके मैंने गेट डेट का फंक्शन दिया था तो सिस्टम से डेट डालेगा। अगर मैं खुद से डेट देना चाहता हूँ तो खुद से डेट भी दे सकता हूँ। जैसे मैं यहाँ से क्रॉस करता हूँ, एग्जीक्यूट होगा हमारा कोड, तो देखें यहाँ पर एड्रेस नॉट अवेलेबल है, हमने लिखा था मैसेज डिफॉल्ट वैल्यू के अंदर, वो डिफॉल्ट वैल्यू में मैसेज यहाँ आ गया और सिस्टम से इसने डेट भी उठा लिया। अब जो प्राइमरी की हमने बनाई है, आर नंबर प्राइमरी की थी, जिसमें अब दो रिकॉर्ड आया 51 और 52, तो इसका मतलब है अगर मैं फीस के टेबल पे आके कोई भी रिकॉर्ड इंसर्ट करता हूँ, तो मैं यहाँ पे अगर फीस मंथ मैंने दिया, मैंने कहा जनवरी का मंथ है, फीस अमाउंट मैंने पास कर दी। अब जैसे ही मैं यहाँ पे फीस डेट भी मैंने अलाउ किया था और उसमें गेट डेट का फंक्शन दिया था, यहाँ पे अगर रोल नंबर मैं 51 देता हूँ ये ले लेगा, ठीक है जी। फिर मैं फैब के महीने की फ़ीस दे रहा हूँ और मैं इतनी फीस दे रहा हूँ और मैंने यहाँ पर भी जो है 51 दे दिया, ये ले लेगा। देखिए दोनों ले लेगा, दोनों रिकॉर्ड उसने ले लिए। अब दोनों रिकॉर्ड इसके पास आ गए, लेकिन अगर मैं यहाँ पर आता हूँ और मैंने कहा मार्च और मैंने जो है वो फीस दे दी और आपने यहाँ पे कोई ऐसा नंबर दे दिया जिसकी प्राइमरी की नहीं है, फॉर एग्जाम्पल मैंने 5 दे दिया, ये नहीं देने देगा, वो नहीं देने दे रहा, कह रहा है फ़ौरन की आप बना रहे हो लेकिन उसकी प्राइमरी की मौजूद नहीं है, तो आप कैसे इसकी प्राइम फ़ौरन की बना सकते हैं। तो प्राइमरी की फ़ौरन की रिलेशनशिप से हमारा एक ये एडवांटेज भी होता है कि आपने जब प्राइमरी की होगी तो उसकी फ़ौरन की दे सकते हैं, अगर प्राइमरी की नहीं होगी तो हम उसको फ़ौरन की नहीं दे सकते, ठीक है जी। तो अब मैं कहता हूँ ये मार्च की फ़ीस है, फॉर एग्जाम्पल 52 की है, 52 तो जनरेट हुआ हुआ है जो कि असद का था, तो मैंने कहा ठीक है भाई अब हो जाएगा, तो उसने इसको एक्सेप्ट कर लिया क्योंकि 52 का रिकॉर्ड ऑलरेडी मौजूद है हमारे पास। लेकिन सिर्फ 51 और 52 को दो का रिकॉर्ड है, और चूँकि 1 to many की ज्वाइनिंग देखे 51 की दो फीसें आ गई क्योंकि 1 to many की रिलेशनशिप हमने बनाई हुई है, तो इसका मतलब एक बच्चा एक से ज़्यादा फीस दे सकता है, तो 1 to many बनाई है। और यहाँ पर आके जो सिर्फ 51 और 52 वाला ही दे सकता है क्योंकि वही दो नंबर आपके पास यहाँ पर प्राइमरी की है, तो उन्हीं की फ़ौरन की बन सकती है, बाकी की फ़ौरन की नहीं बन सकती। तो हमें ये एडवांटेज होता है प्राइमरी की फ़ौरन की से। अच्छा, यहाँ से हम कुछ चेंजिंग करना चाहते हैं, जैसे मैं इसमें चेंज करना है, मैंने कहा असद अवान जस्ट लाइक आपके अपडेट की क्यूरी हो गई, ये इसको ले लेगा। आप इसको रिमूव करना चाहते हैं तो यहाँ पर राइट क्लिक करें और डिलीट का बटन प्रेस कर देते तो रिमूव हो जाएगी आपके पास। तो ये अब जो काम हम क्यूरी से करते हैं वो काम हम यहाँ से कर सकते हैं, लेकिन क्यूरीज हमारे लिए अहम बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए ज़रूरी है कि हम जब फ्रंट एंड पे एप्लीकेशन बनाएंगे तो वहाँ तो हम क्यूरीज ही लगाएंगे। हाल बता अगर हम MVC में काम करना चाहते हैं तो फिर देन वहाँ पे हम क्यूरीज के बगैर या लिंक टू SQL या लिंक टू एंटिटीज़ के थ्रू करना चाहते हैं तो फिर हमें वहाँ क्यूरीज नहीं लगानी पड़ती। तो फिर तो चलो ठीक है, मसला नहीं है, हमें जो है वो हमने डेटाबेस टेबल का स्ट्रक्चर बना दिया और फिर वहाँ पे ORM बन जाता है और फिर देन उस सूरत में जो है ऑटोमेटिकली जो है वो सेव हो जाता है एंटिटीज़ बनाने के बाद, तो वो तो चलो समझ में आता है। लेकिन अगर आपको विन फॉर्म पे काम करना है या आपको ASP में काम करना है और तो आपको वहाँ पे लाजमन या PHP में करना है या JSP में करना है या पर्ल में करना है या पाइथन में करना है, तो फिर आपको लाजमन जो है वो क्यूरीज आनी चाहिए अलबत्ता। लेकिन अगर आप डिज़ाइन मोड से वक्ती तौर पे बनाना चाहते हैं तो बना लें, लेकिन क्यूरीज साथ में आना ज़रूरी है। अच्छा, अब हम पढ़ते हैं 1 to many 1 to 1, यानी 1 to many तो हो गई। अब अगर मैं 1 to 1 बनाना चाहता हूँ, जैसे स्कूल की एप्लीकेशन है उसके अंदर इनरोलमेंट नंबर के लिए कॉलम होता है। अच्छा, इनरोलमेंट नंबर होता है, और इनरोलमेंट नंबर का मकसद क्या होता है? इनरोलमेंट नंबर जब बच्चे का एडमिशन होता है, देखिए रोल नंबर तो हर क्लास में चेंज हो जाएगा, लेकिन जब इनरोलमेंट नंबर जब बच्चे का एडमिशन होता है तो उसको एक यूनिक नंबर मिलता है। अब जैसे NIC नंबर है वो यूनिक है, आपका पासपोर्ट नंबर वो यूनिक होता है, आप अगर कहीं पर कोचिंग सेंटर में एडमिशन लेते हैं तो आपको एक नंबर मिलता है जो कि आपके कार्ड पर लगा होता है, वो यूनिक होता है। सो मतलब वो नंबर जो आपको मिल गया वो किसी और को नहीं मिल सकता, आपको कोई दूसरा नंबर नहीं मिल सकता। अगर हम इस तरह की श्योरिटी चाहते हैं और इस तरह के टेबल का स्ट्रक्चर बनाना चाहते हैं तो फिर हम एक और टेबल बनाएंगे और उसके अंदर इस टेबल में स्टूडेंट के टेबल में और उस टेबल के अंदर 1 to 1 का रिलेशनशिप बनाएंगे। तो उससे ये फ़ायदा होगा कि आपका GR नंबर वहाँ पे असाइन होगा और GR नंबर जब असाइन होगा तो वो यूनिक होगा, इसका मतलब है दूसरा नहीं मिल, वो यूनिक हो गया तो इसका मतलब है उसके अंदर उसी नाम से वो नंबर किसी और को नहीं मिल सकता, यानी यूनिक हो जाएगा तो वो इनरोलमेंट नंबर किसी और को नहीं मिल सकता। दूसरी बात, उसको हम प्राइमरी की भी बना लेंगे, जब हम प्राइमरी की बनाएंगे तो डुप्लीकेट नहीं होगा, तो इसका मतलब है उसको कोई दूसरा नंबर नहीं मिल सकता। तो फिर इस पर्पज़ के लिए हम क्या करेंगे, हम एक टेबल और बनाते हैं। मैं टेबल्स पे आ गया, राइट क्लिक किया और आपने यहाँ पे आके न्यू टेबल किया। अब मैं इसको इनरोलमेंट के लिए बनाना चाहता हूँ तो मैंने यहाँ पे कॉलम दे दिया ई नंबर का और उसकी टाइम मैं इंटीजर ही रखूँगा क्योंकि मैं इसको आर नंबर के साथ रिलेशनशिप बनाना चाहता हूँ।
तो फिर यानी रिलेशनशिप बनाना चाहता हूँ यूनिक के लिए, तो पहले तो मैं इसको जो है क्या करूँगा, हम इस पर राइट क्लिक करके इसको प्राइमरी की कर देंगे। इसको हम ऑटो इंक्रीमेंट नहीं करेंगे क्योंकि इसको हम अपने हाथ से नंबर देंगे, नंबर एक बात। दूसरी बात, अब मुझे इसको फॉरेन की भी बनाना है तो ये 1-to-1 बनेगा। अब प्राइमरी की बनाने से 1-to-1 नहीं बनेगा, पहले तो मैं यहाँ पर आता हूँ, मेरे कॉलम और बनाता हूँ। मैंने कहा ई नेम एनरोलमेंट नंबर, या मैं इसको ई एन कर देता हूँ, इसको ई नंबर कर देता हूँ, ठीक है ना। इसको मैंने कर दिया ई एन कर दिया, और इसको मैं ई नंबर कर देता हूँ यानी एनरोलमेंट नंबर, और इसकी टाइप मैं एन वर्चा रख लेता हूँ, ठीक है जी। और एन वर्चा रख के इसको मैंने ज़्यादा करेक्टर नहीं कर दिया, एन चार रख लेते हैं, हमने कहा एन चार रख दिया, ठीक है, एन चार 10 कर दिया। अच्छा, अब मैं चाहता हूँ कि जहाँ पर जो एनरोलमेंट नंबर किसी एक को मिला वो दूसरा किसी और का ना मिल सके ना, वो यानी वो डुप्लीकेट ना हो, तो फिर इसको मैं यूनिक बनाना चाहूँगा। यानी इस कॉलम को आप क्या करोगे, यूनिक बनाओगे। इस कॉलम को आप यूनिक कैसे बनाते हो, इसके लिए आप क्या करोगे, चाहे तो पहले इसको सेव कर लो, आपने इसको नाम दे दिया, आपने कहा TBL एनरोलमेंट नंबर, ठीक है जी। फिर इसके बाद आप इसको यूनिक बनाना चाहते हो, यानी जब इसको मैं चाहता हूँ कि ये नंबर एक वन टाइम ही आए, वन टाइम के बाद उसको रिपीट ना हो सके, तो उसको हमें यूनिक बनाना पड़ेगा। यानी एनरोलमेंट नंबर को अगर मैं चाहता हूँ कि यूनिक हो जाए, जिसको एक नंबर मिल गया वो नंबर किसी और को ना मिले, तो फिर आप इसको यूनिक करोगे। डिज़ाइन से यूनिक कैसे करते हैं, आप इस कॉलम पर राइट क्लिक करोगे और जाओगे आप यहाँ पे इंडेक्स से स्लैश कीज पे, ठीक है जी। अब आपने यहाँ पर आके कॉलम देना है, अब मैं किसको बनाना चाहता हूँ, ई नंबर को, तो आपने यहाँ से लेना है ई नंबर वाला अपना कॉलम, ओके का बटन प्रेस कर दिया, और फिर इसके बाद आपने इस यूनिक को आपने यहाँ से यस कर दिया। अच्छा, इससे पहले अगर आप इसको ऐड करना चाहो तो ऐड भी कर सकते हैं, और जैसे मैं इसको यहाँ से बंद कर देता हूँ पहले, अब मैं यहाँ पे उसने इसको प्राइमरी की कर दिया ना, तो जहाँ से मैं इसको हटाता हूँ, प्राइमरी की से रिमूव करता हूँ, और मैं इसको यहाँ से प्राइमरी की करता हूँ, ठीक है जी। फिर आपने इस पर आना है, राइट क्लिक करना है, और आपने यहाँ पे इंडेक्स की इस पर आना है। पहले आप इसको ऐड कर लो, क्योंकि ऑलरेडी की इंडेक्स बनी हुई है, तो मैंने उसी पे काम कर दिया, तो इसने इसको मूव करके जब मैंने दूसरा कॉलम दे दिया, क्योंकि तो ई एन पे बनी हुई है, तो इसने ऑटोमेटिक ई नंबर जब मैंने सेलेक्ट किया तो उसने ई नंबर को प्राइमरी की कर दिया, क्योंकि आपकी प्राइमरी की भी यूनिक होती है। लेकिन मैं तो उसको प्राइमरी की भी रखना चाहता हूँ, इसको रखना चाहता हूँ ई एन को, और ई नंबर को मैं इसे यूनिक करना चाहता हूँ, तो पहले आप यहाँ पर ऐड कर दो। ऐड करोगे, एक और क्रिएट हो गया। अब आप यहाँ पर कॉलम पर आओगे और अपना ई नंबर का कॉलम लोगे, कॉलम लेके आपने ओके का बटन प्रेस कर दिया, और फिर इसको इस यूनिक को आप यहाँ से यस कर दोगे। फिर जैसे आप इसको क्लोज करके आप इसको सेव करोगे, तो ये आपके पास क्या हो गया, यूनिक की हो गई। सो मतलब अब ये डुप्लीकेट नहीं हो सकती, ठीक है जी। अच्छा, अब मैं 1-to-1 की ज्वाइनिंग भी करना चाहता हूँ, तो जिसको मैंने यहाँ पर प्राइमरी की बनाई है, इसी को हम यहाँ पर फॉरन की भी बना देते हैं। आप इस पर राइट क्लिक करोगे और रिलेशनशिप पर आओगे और ऐड का बटन प्रेस करोगे और उसी टेबल एंड कॉलम स्पेसिफिकेशन पे आओगे, तो अब मैं यहाँ पे प्राइमरी की इनरोलमेंट नंबर की नहीं रखूँगा, स्टूडेंट के रखूँगा, क्योंकि मैं स्टूडेंट की यहाँ पे आर नंबर को प्राइमरी की रखूँगा और इनरोलमेंट के अंदर ई न एन को मैं फॉरेन की रखूँगा। तो जब ये प्राइमरी की भी है और फॉरेन की भी है, तो इसका मतलब है उस टेबल की से साथ स्टूडेंट के टेबल के साथ इस टेबल का 1-to-1 का रिलेशनशिप बन गया। मैं आपको दिखाऊँगा, इसका डिज़ाइन भी दिखाऊँगा और उसमें रिकॉर्ड डाल के भी दिखाऊँगा। फिर आपने यहाँ पे ई एन रख दिया, ई एन करने के बाद आपने ई एन करने के बाद आपने ओके का बटन प्रेस कर दिया, क्लोज करके आप इसको जब सेव करेंगे तो ये मैसेज आ गया, स्टूडेंट और इनरोलमेंट नंबर के दम रिलेशनशिप बन रही है। हमने कहा ठीक है, बनने तो यस, तो अब आपके पास इसमें रिलेशनशिप बन गया स्टूडेंट और यहाँ पे इनरोलमेंट के दरमियान में। अगर मैं यहाँ पे आके न्यू क्वेरी पे आता हूँ और इसके बाद मैं यहाँ से तीनों टेबल सेलेक्ट करता हूँ, तो अब देखिए क्या हुआ कि स्टूडेंट और इसके दरमियान में, स्टूडेंट्स और इसके दरमियान में आपके पास तो 1-to-many का था, देखिए मैनी का निशान है, ये 1 का निशान है, 1-to-many बन रहे, और दोनों साइड पे ये प्राइमरी की लगी है, ये बन रही है 1-to-1। मतलब ये इसमें प्राइमरी की है और इसके अंदर ई एन फॉरन की है, तो ये बन रही है 1-to-1 और ये बन रही है 1-to-many। तो ये तो मैं डिज़ाइन से देख लिया। अब अगर इसमें मैं रिकॉर्ड डालना चाहता हूँ, अब देखें हमारे पास 51 और 52 दो रोल नंबर जनरेट हुए हुए थे। आप एनरोलमेंट पे आओगे और आप यहाँ पे रिकॉर्ड पास करोगे, तो मैंने कहा 51 आपका एनरोलमेंट नंबर है यानी रोल नंबर है, और इसको मैं एनरोलमेंट नंबर देना चाहता हूँ STD 123, ठीक है जी। जैसे मैं कहता हूँ, ठीक है डन, कोई मसला नहीं है।
हमने कहा 52 रोल नंबर है और इसको मैं दे देता हूँ ST 1 2 4, इससे का कोई इशू नहीं है, डन है, क्योंकि दोनों यूनिक भी है, 1 2 3 मिल रहा है इसको, 1 2 4 मिल रहा है, यहाँ पे नंबर भी प्राइमरी की जनरेट है। अगर मैं यहाँ पे आके कहता हूँ 55 और इसको अगर मैं कुछ भी नंबर दे देता हूँ तो ये नहीं देने देगा, वो ये कहेगा कि इसकी प्राइमरी की नहीं है, पहले आप प्राइमरी की बनाओ, रोल नंबर 55 होगा तो यहाँ पे फॉरन की बन सकती है, तो इसका मतलब है यहाँ पे आपके पास जो है वो दोनों टेबलों में रिलेशनशिप बना हुआ है, यानी 1 to 1 का बना हुआ है, नंबर एक बात। दूसरी बात, अगर मैं यहाँ पर आके इसको 1 2 3 कर देता हूँ, 1 2 3 कर देता हूँ तो ये नहीं देने देगा, क्योंकि हमने इसको यूनिक रखा हुआ है, कहेगा नहीं आपने यूनिक रखा हुआ है, आप कैसे दे सकते हैं इसको, इसका मतलब इसको हमें एक नया नंबर देना पड़ेगा, हो जाएगा, और जिसको एक नंबर दे दिया उसको दूसरा नंबर मिल नहीं सकता क्योंकि यूनिक है, हमने यूनिक भी रख दिया और 1 to 1 का रिलेशनशिप बन गया, सब मतलब इन दोनों टेबलों के अंदर तीन टेबल से में एक दो टेबलों में 1 to 1 बना और दो टेबलों में 1 to 1 का रिलेशनशिप बना, तो इसका मतलब है अब हमारे पास काफ़ी हमारा कोडिंग बच जाएगी कि अब हमें प्रोग्रामिंग से इन चीज़ों को रोकना नहीं पड़ेगा, प्रोग्रामिंग से हमें जो है इतनी वैलिडेशन ही लगानी पड़ेगी, सिर्फ हम अगर ट्राई कैच में भी काम कर लेते हैं तो और सिर्फ तो डायरेक्टली जो है यहाँ पे जो ही गलत वैल्यू को जाने नहीं देगा और जिस तरह जो हमारी नीड है वो आसानी से सॉल्व हो जाएगी, तो इस स्ट्रक्चर बहुत मायने रखता है। अच्छा, फिर हमने ना कहा था कि अगर मैं जो है वो ज्वाइनिंग की क्यूरीज है, इनर ज्वाइन की क्यूरी जनरेट कराना चाहते हैं तो कैसे करते हैं, मैं आपको तरीका उसका बता देता हूँ। आपने सिंपल यहाँ पे आके व्यूज़ पे आना है और व्यूज़ पर ऐड क्लिक करके आपने न्यू व्यू कर देना है, तीनों टेबल में ले लेता हूँ। अच्छा, फिर इसके बाद जैसे मैं तीनों टेबल ले लेता हूँ, ऐड कर देता हूँ, तीनों टेबल आपके पास आ गया, रिलेशनशिप भी आपको शो कर रहा है। मैंने कहा स्टूडेंट के टेबल से मुझे रोल नंबर चाहिए, स्टूडेंट नेम चाहिए, फादर नेम चाहिए और स्टूडेंट का एड्रेस चाहिए और डेट ऑफ एडमिशन भी ले लेते हैं, या नहीं लेते चले छोड़ देते, स्टेरिक लगा ले, सब चाहिए तो स्टेरिक लगा लेते हैं। फीस के टेबल से मुझे फीस मंथ चाहिए, फीस अमाउंट चाहिए और इनरोलमेंट के टेबल से मुझे इनरोलमेंट नंबर चाहिए, इनरोलमेंट नंबर और इनरोलमेंट नंबर EN और EN नंबर दोनों कॉलम चाहिए, ठीक है जी। अब देखें इन चौनों चौके तीनों टेबलों में रिलेशनशिप बनी है तो इसने इनर ज्वाइन लगाया, अगर रिलेशनशिप नहीं बनी होती, कोई कॉलम मैच भी नहीं हो रहा होता, एक नाम से कॉलम भी नहीं होते तो यहाँ पर वो क्रॉस ज्वाइन कर देता। इनर ज्वाइन का मतलब है कि इसमें रिलेशनशिप बनी हुई है, इनर ज्वाइन से लगा दिया, इनर ज्वाइन की आपकी क्यूरी हो गई, आप इस क्यूरी को उठाओ कॉपी करके और जहाँ इस्तेमाल करना चाहे इस्तेमाल कर लो, और अगर आप इसको व्यू बनाना चाहते हो तो इसको आप सेव कर लो, ये व्यू बन जाएगा। पहले तो मैं इसको रन करके देखता हूँ कि क्या हो रहा है, देखिए हमारे पास आउटपुट भी आ रहा है। अब चूँकि इनर ज्वाइन है तो मतलब जो तीनों टेबलों में कॉमन रिकॉर्ड है उसके डेटा आएगा, तो 51 रोल नंबर है, 51 है, 52 है, तो इसी की फीस भी आई हुई है, इसी का एनरोलमेंट नंबर भी जनरेट हुआ हुआ है, इसके अलावा कोई और डेटा हमारे पास नहीं है, अगर होगा तो वो भी नहीं आएगा, अगर वो तीनों में होगा तो देन तीनों में कम से कम दो टेबलों में इनके दरमियान होगा तो फिर तो आ जाएगा, लेकिन अगर वो एक मिसाल है कि उसका डेटा सिर्फ एक ही टेबल में होगा, स्टूडेंट के अंदर सिर्फ स्टूडेंट का रोल नंबर ही जनरेट हुआ है, बाकी टेबलों में उसका डेटा नहीं है, तो इनर ज्वाइन उस रिकॉर्ड को लेकर नहीं आता, वो कॉमन रिकॉर्ड को लेकर आता है जो तमाम टेबलों में मौजूद हो। तो यहाँ से हमारे पास क्यूरी भी होगी, इसको हम सेव करके व्यू बनाना चाहते हैं तो व्यू का नाम दे देते हैं, हमने कहा मिसाल है, हमने कहा स्कूल व्यू का नाम दे दिया, अब व्यू हमने बन गया, इस व्यू का इस्तेमाल कर सकते हैं, आप वहाँ पे कॉल करेंगे सिलेक्ट स्टैटिक फ्रॉम स्कूल व्यू तो सारा डेटा आपके पास आ जाएगा। जैसे मैं न्यू क्यूरी पे आता हूँ और मैं क्यूरी लगा लेता हूँ, वैसे हम यहाँ से भी देख सकते हैं, नहीं तो हमने कहा सिलेक्ट स्टैटिक फ्रॉम स्कूल व्यू, तो आपके पास यहाँ पे तो जो डेटा होगा वो भी आपके पास आ जाएगा, उस देखिए सारा रिकॉर्ड आपके पास आ गया, तो ये व्यू आपका बन चुका है, इसको व्यू को भी इस्तेमाल करें और साथ में जो है वो ज्वाइनिंग की क्यूरी भी आपको इनर ज्वाइन की क्यूरी भी इस तरीके से आपको मिल जाएगी। तो ये डिज़ाइन मोड से मैंने आपको ये चीज़ें बताई हैं, ये मेन चीज़ें होती हैं जो कि एक टेबल का स्ट्रक्चर बनाने के लिए, रिलेशनशिप बनाने के लिए हमारे बहुत रिक्वायर्ड होती हैं। तो आप चाहे उसको कोड से करना हो तो उसकी ट्रेनिंग भी मैं दे चुका हूँ, वहाँ से कोड से देख लें, अगर आपको डिज़ाइन से करना चाहते हो तो डिज़ाइन से देख लें, दोनों तरीके आपके पास मौजूद है, इस तरीके से आप दोनों तरीके को यूज़ करते हुए, लेकिन यह है कि आपके लिए काम आसान हो जाएगा, जहाँ पे आपको ईजी लगे, जो आपको मुनासिब लगे वैसा काम कर लें। तो अगर मेरे चैनल पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, कोई और आपकी रिक्वायरमेंट हो, आज भी ये बच्चों की रिक्वेस्ट थी, आपने देखा कमेंट्स में, देखिएगा कमेंट्स में बहुत सारे बच्चों की रिक्वेस्ट थी कि डिज़ाइन मोड से हमें ये सब चीज़ें सिखाई जाएँ, तो इसलिए मैंने ये ट्रेनिंग रख दी है। तो अगर आपको भी कुछ चीज़ रिक्वायर्ड हो तो अपने कमेंट्स करें, उसके अगेंस्ट में जो है वो मैं और रिकॉर्डिंग आपको करके दे दूँगा, और मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, और मेरी वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स करें, और कुछ भी पूछना हो मुझे
छोटी मोटी चीज़ होगी मैं वहीं पे आपको आंसर दे दिया करूँगा। ठीक है जी, अल्लाह हाफिज़।